1 महीना लग गया भाई इस वीडियो को ढूंढने में। मजा आएगा भाई, वीडियो पूरा देखें। प्रधान जी जिंदाबाद, जिंदाबाद। प्रधान जी जिंदाबाद, जिंदाबाद। प्रधान जी हवा भोसड़ी वाला तोरी खेतवा में करता। कौन है रे? निकल माधर चो हमरे खेते में से। प्रधान जी सोच लिया हमारे घर में 5 उड़ बा। ये क्या हो गया? बताए जिन प्रधान जी क्या करता है? अच्छा मारे चो जनता के खिलाफ भड़का हुए तांग। तो उससे क्या मतलब रे साला? हम गाड़ धोवाई चाहिए गाड़ मराई। मर गया मादर।